आज मैं आपको बताना चाहूँगा। देखो इस गाड़ी का टायर हमारे पास है, जिसका साइज है 185 पर 14 हो गया। और ये यहाँ पर कील लगा था, इस जगह से ये कील लगने के बाद ये यहाँ निकल गया, डबल बोर हो गया ये। अब इसका हम प्रोसीजर बताएंगे। पहले इसको अब सेफ्टी फीचर के लिए लगाएंगे हेलमेट। ये हमारी है ग्राइंडिंग मशीन। ये हमारे भाई साहब हैं जो चक्कर टायर को देख रहे हैं। हाँ ऐसा बनाएंगे। ये तो म्यूट होना था, बोल रहा था म्यूट करना करने गाना लगाना तो ठीक है। ये हमारा ब्लैक सोल्यूशन लग रहा है इसमें डायमंड का। ये हमारा है 1 नंबर का जो दूसरा पैच लगेगा इसके अंदर, 2 जगह से डालना। पूछे तो है लसन पता होना या तेलों को ये हमारा अब मशीन में पकड़ने के लिए तैयार है। Oh.